आज हम खेत में आए हैं, खेतों में लगा रहे हैं हम पौधे, अखरोट के पौधे। और कुछ पौधे हम लगा चुके हैं और कुछ पौधे अभी बाकी हैं। और यहाँ पर हमने गड्ढे भी खोदे हुए हैं और ये पाइप लाए हैं हमने सिंचाई करने के लिए, ताकि पौधे लगाएंगे तो उसमें पानी भी डालेंगे। और ये सामने पापा है, यहाँ पे ये पेड़ों के पास मतलब पौधों के पास गोलाई बना रहे हैं। और साथ में यहाँ पे गांव वालों की बकरियां भी आई हुई थी, तो उसमें चराने को लाए थे गांव वालों ने। और ये पास में गांव है जिसका नाम है यहाँ पे गडोली। और गडोली के नीचे ये है खेतों के ऊपर हमारा गांव, सीरा गांव। और ये हम नीचे आए